जी बिल्कुल, देखें इस्लामाबाद में शदीद ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए। इस्लामाबाद के साथ पेशावर और जो इस्लामाबाद का जुड़वां शहर है रावलपिंडी, वहाँ भी जो है जो ज़लज़ले के झटके महसूस किए गए हैं। जो रेक्टर स्केल है उस पर अभी ज़लज़ले की जो शिद्दत है वो अभी इस टाइम में जांची जा रही है। ताहाल जो है ये नहीं बताया जा रहा कि जो ज़लज़ले का मरकज क्या था और ये कितने जो है इसके रेक्टर स्केल पर शिद्दत थी, लेकिन ज़लज़ले के बाइस जो है लोगों में खौफ व हिरास है और लोगों की जानिब से कलमा तैयबा का भी विद किया जा रहा है। जी।